सब्सक्राइब करें मिन्स रेसिपीज चैनल को और बेल बटन को प्रेस करें लेटेस्ट रेसिपीज वीडियो देखने के लिए। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मिन्स रेसिपीज। मैं हूं मीनाक्षी और आज के इस वीडियो में मैं आपको माइक्रोवेव के कुछ हैक्स बताने जा रही हूं जो कि बहुत ही टाइम सेविंग है और मैं इसे डेली किचन टाइम में यूज कर लेती हूं। तो ये बहुत ही समय को बचत करता है। तो पहला जो टिप है वो ये है कि अक्सर हमारा जो किचन टॉवल है वो गीला रह जाता है, तो इसे सुखाने के लिए हमें धूप में ना जाना पड़े, इसके लिए आप इसे इस तरह से फोल्ड करके 1 मिनट के लिए माइक्रोवेव में रख दें। ये बहुत ही जल्दी ड्राई हो जाता है और नेक्स्ट हम इसे यूज कर सकते हैं फटाफट। तो इस तरह से मैंने इसे माइक्रोवेव कर दिया है 1 मिनट के लिए, आप यहाँ देख सकते हैं। और अगर आप जल्दी में हैं, आपको फटाफट ड्राई टॉवल चाहिए किचन में, तो ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। माइक्रोवेव का यूज भी बहुत अच्छा हो जाता है यहाँ पे। तो इस तरह से आपका जो किचन टॉवल है बिल्कुल ड्राई होके निकलेगा, आपको धूप में 2 से 3 घंटे नहीं देने पड़ेंगे। नेक्स्ट जो टिप है वो ये है कि हम अक्सर सूजी या ओट्स लाते हैं तो उसे ड्राई रोस्ट करके ही रखना चाहिए ताकि कीड़े वगैरह ना लगे, और खास करके बरसात के टाइम में तो बहुत ही प्रॉब्लम होती है। तो ये यहाँ मैं ओट्स ली हूँ 250 ग्राम और मैं इसे माइक्रोवेव करूंगी 1 मिनट के लिए। इस तरह से आप ड्राई रोस्ट कर सकते हैं और किसी भी एयर टाइट कंटेनर में रख सकते हैं। 30 सेकंड के बाद इसे मैं एक बार बंद करके चला दूंगी ताकि जो ओट्स से अच्छे से ड्राई रोस्ट हो सके। तो एक बार इसे अच्छे से चला दें और ध्यान रखें जब भी आप ड्राई रोस्ट करें तो माइक्रोवेव से बाउल ही लें। इस तरह से मिला दें एक बार और फिर से इसे माइक्रोवेव में डाल दूंगी मैं। और अगर आपकी क्वांटिटी ज़्यादा है तो आपको टाइम थोड़ा ज़्यादा देना पड़ेगा। यहाँ मैं 250 ग्राम के लिए 1 मिनट दे रही हूँ। अगर आप ½ kg या फिर 1 kg ले रहे हैं तो कम से कम 2.5 से 3 मिनट लग जाएंगे आपको। बीच बीच में उसे चलाते रहें, एक ही बार डाल के ना छोड़ें। तो इस तरह से जो है हमारा ओट्स है बिल्कुल ड्राई रोस्ट हो जाएगा। और ड्राई रोस्ट करने के बाद इसको माइक्रोवेव से निकालने के बाद आप अच्छे से इसे रूम टेम्परेचर तक ऐसे ही बाउल में छोड़ दें। जब ये रूम टेम्परेचर पे आ जाए तभी आप इसको एयर टाइट कंटेनर में डालकर पैक करके रख दें। ये बहुत अच्छे से रहेंगे और कीड़े मकोड़े नहीं लगेंगे इसमें। नेक्स्ट जो टिप है वो ये है कि अनियन काटते टाइम हमें बहुत प्रॉब्लम होती है। बहुत से लोग कहते हैं प्याज काटते टाइम आंसू निकलते हैं। तो इससे छुटकारा पाने के लिए आप क्या कर सकते हैं, माइक्रोवेव कर दीजिए अनियन को 1 मिनट के लिए। तो इससे क्या होता है, जब भी आप काटेंगे तो आपकी आंखों में आंसू नहीं आएंगे और बहुत ही ईजी तरीके से प्याज जो है कट जाता है। अगर आप बल्क में अनियन काट रहे हैं तो ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन है ताकि आप फटाफट अपने सारे प्याज को अच्छे से काट सकें। तो इस तरह से आप 1 मिनट के लिए माइक्रोवेव कर दें और प्याज भी बहुत अच्छे से आराम से कट जाता है। तो ये बहुत ही अच्छा ट्रिक है, आप इसे आजमा सकते हैं। नेक्स्ट जो टिप है टमाटो प्यूरी बनाने के लिए, अगर हम जल्दी में हैं और हमें मिक्सी चलाने का टाइम नहीं है तो इस तरह से टमाटर लें, इस तरह से कट लगा दें उसमें और आप इसे 2 मिनट के लिए माइक्रोवेव कर दें। आपका जो टमाटो प्यूरी है वो तैयार हो जाएगा। और अगर आप चटनी बनाना चाहते हैं, सालसा बनाना चाहते हैं, कुछ भी मेहमान आए घर पे, तो फटाफट सालसा चटनी बनाने के लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन है और प्यूरी बनाने के लिए तो बेस्ट ऑप्शन है। ये माइक्रोवेव का बहुत ही अच्छा यूज है। यहाँ पे 2 मिनट में आपका जो टमाटो प्यूरी है वो बनके तैयार हो जाता है। तो इसे मैं बहुत यूज करती हूँ जब भी मुझे ग्रेवी वाली सब्जी बनानी होती है, तो ये ऑप्शन मैं जरूर यूज करती हूँ। और आप टमाटो प्यूरी बना के किसी एयर टाइट कंटेनर में रख दें फ्रिज में, आप उसे 1 से 2 बार यूज कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ बिल्कुल अच्छे से टमाटर जो है पक गया है और आप इसके छिलके को हल्के हाथों से निकाल सकते हैं। अभी यहाँ गर्म है तो मैं इसे हाथ नहीं लगा रही हूँ। तो इस तरह से आप छिलकों को अलग कर दें, इसे मैश कर दें, आपका टमाटो प्यूरी तैयार है। नेक्स्ट जो है नींबू रखते रखते फ्रिज में हार्ड हो जाता है, जूस बहुत ही कम आते हैं। तो यहाँ पे मैंने आधा कप पानी लिया है, इस तरह से इसमें नींबू डाल दूंगी मैं और इसे भी मैं कुछ सेकंड के लिए माइक्रोवेव कर दूंगी। तो मैं यहाँ 30 सेकंड के लिए माइक्रोवेव कर दूंगी। 30 या 40 सेकंड में, अगर नींबू बहुत ज़्यादा हार्ड है तो 40 to 50 सेकंड कर दें आप। ये बहुत ही अच्छा काम करता है। फटाफट इसको आप कट करके जूस निकाल सकते हैं बहुत ही इजी तरीके से।
तो इस तरह से आप देख सकते हैं नींबू है, और ये नींबू बहुत ही सॉफ्ट हो चुका है। अभी इसे थोड़ी देर छोड़ दें और फिर कट करके इसका जूस आप इजी तरीके से निकाल सकते हैं। तो ये भी ट्रिक आप आजमा सकते हैं अपने माइक्रोवेव में। नेक्स्ट जो टिप है वो ये है कि अक्सर हम बिस्किट रखते हैं, खास करके बरसात के मौसम में हमारे बिस्किट में थोड़े से नमी लग जाते हैं, तो वो खाने में बिल्कुल अच्छे नहीं लगते। इसे अच्छा कुरकुरा बनाने के लिए आप 1 मिनट नहीं, कुछ सेकंड के लिए आप इसे माइक्रोवेव कर दें। तो मैं यहाँ 30 सेकंड के लिए माइक्रोवेव करूंगी, और सेम वही प्रोसेस है। माइक्रोवेव करने के बाद इसे रूम टेम्परेचर पे आने दें, इसे छोड़ दें रूम टेम्परेचर आने तक। फिर ये बिल्कुल अच्छा हो जाएगा, खाने के लायक हो जाएगा, और आप अपने गेस्ट को इसे सर्व कर सकते हैं, बच्चों को सर्व कर सकते हैं। तो जब भी बिस्किट में कुछ नमी लग जाए तो आप इसे फेंके ना, माइक्रोवेव में डाल के आप इसे यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट जो टिप है, हम आलू का पराठा बनाए या सैंडविच बनाए तो हमें फटाफट आलू उबला हुआ चाहिए। तो इसके लिए हमें माइक्रोवेव बहुत ही हेल्प करता है। अगर आप माइक्रोवेव नहीं है तो प्रेशर कुकर में डालना पड़ता है, बहुत टाइम लगता है। तो इस तरह से आलू को आप धो लें, पानी को सुखा लें अच्छे से, और इस तरह से इसमें छेद कर दे फोक के सहारे, और इसे एक बाउल में मैंने यहाँ रख दिया है। अगर आप बल्क में ले रहे हैं तो आप जो शीशे की ट्रे है माइक्रोवेव में, उसमें भी रख सकते हैं। और इसे मैं 4 मिनट के लिए माइक्रोवेव करूंगी, और 4 मिनट में जो आलू है आपका बिल्कुल बॉयल होके अच्छे से बॉयल हो जाता है, और फटाफट आप अपना आलू पराठा, सैंडविच, जो भी बनाना है, सब्जी बनाना हो, आप बना सकते हैं। तो ये बहुत ही काम की चीज है। तो इस तरह से जो है हमारा आलू जो है बॉयल हो चुका है 4 मिनट में, आप देख सकते हैं। अब ये बहुत गर्म है, तो मैं थोड़ा देर इसे ठंडा करके आपको दिखाऊंगी। तो चलिए छील लेते हैं अभी आलू को। तो आप देख सकते हैं छिलके जो है बहुत ही आसानी तरीके से निकल जाएंगे। और इस तरह से आप कुछ भी आपको बनाना हो, पराठे वगैरह, तो आप बना सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, और अपने फीडबैक ज़रूर हमें दें। अगर आप नए हैं हमारे चैनल पे तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन ज़रूर प्रेस करें, ताकि सारे नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और इस तरह से आप देख सकते हैं ये आलू बिल्कुल बॉयल हो चुका है। इसे मैश करने में आपको सेकंड भी नहीं लगेंगे, आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो ये था आज का माइक्रोवेव कुछ हैक्स जो मैं यूज करती हूँ, जो जितना मुझे नॉलेज है मैंने आपके साथ शेयर किया। थैंक यू फॉर वॉचिंग।